پروگرام آباز چھو ہمارا شرحم لگی امید ہے میں کہہ رہا چھ مہمان آتے گا مختلف فیلڈ چھ ہم گرن چھا اولی مہمان استے بانو کی مہمان ہے بانو کے نامی شہلا شہلا استے پوئٹری بھی کنتے یک وقت دیا بانو کستے ٹیچنگ بھی کتے گے بیتے گے اور انی استے ہاؤس بائی تے اور ماں یہ چھ بازی چیز مرچی گپ پتران بھی کنے ای کہہ رہا شعر و شاعری بھی عشق کنے آئی لائف ایکسپیرینس بھی ماں یہ چھ معلوم کنے کہ ایک زال بولے چوں وتی فیلڈ بھی ٹائم داں اور چوں وتی لوگا بھی ٹائم داں تو چکانا بھی ٹائم دیں اور چوں وہی مینج کرنا کپے تھے تو میں اولی گیسٹ بانو کے اور دومی استے زیشان زیشان بھی وتی ایک جوہ داں استے میڈیا استے فیلڈ اچھے ہم گرنچ پکتا اور ہنگا تک کار کرنے گئے اور اسی چھ ابے دستے ایک رائٹر بھی استے اور یک نجی چینل لیتا یہ ہم کار ہم کو تھا تو استے آئیے نبشتہ کاری کے بارے میں جو اس کا نے آئی اچھی کہ چیز چیز نبشتہ کرتے پر چکے یک ورنہ یہ دلا بازی ہو بین تھے کہ مچھی چی قوم واسطہ راج واسطہ یا محلو کے واسطہ یا معاشرہ واسطہ بلک کا نبشتہ وکنا تو ماں زیشان اچھی اللہ مشہ جو اس کا نے اور سیمی استے واجہ نامی واجہ استے اکیل خزر واجہ نامی واجہ میں عدیل عدیل خزر عدیل خزر واجہ نام ہے عدیل خزر ہم اوشت کنے اور آستے ایک سوشل ایکٹیویسٹی سوشل کارنگو آستے عدیل ہم گرن چھے اور عدیل ہم جوست کنے میر پور خاص اچھن چکے رت کا کہ آو دے جاور حال چھونا آو دے سوشل کار چھون بے گیا ایم عدیل اچھے جوست کنے اور امید کنے کہ شمارا یہ پروگرام ضرور دوست پہ تھے بدنات کرنے تھے پروگرام ہے السلام علیکم کیسے ہیں آپ لوگ خیریت سے ہیں الحمدللہ خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو اپنے پروگرام میں بلوچی نیوز چینل پہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں سب سے پہلے شہلا آپ کے پاس آتی ہوں میں شہلا آپ اپنے بارے میں بتائیں جیسے کہ میں نے آپ کے بارے میں پڑھا آپ پوئٹری بھی کرتی ہیں ٹیچنگ بھی کرتی تھی اور اب ہاؤس وائف ہیں جی تو مطلب اب کیا مصروفیات ہیں آپ کی اب یہ ہے کہ بہت عرصہ ٹیچنگ بھی کی اور اب یہ کہ اب زیادہ ٹائم گھر پہ ہے تو شاعری کی طرف توجہ زیادہ ہو گئی ہے ایسے تو بہت پہلے سے میں تھوڑا بہت کرتی ہوں کیونکہ ادب سے بڑا گہرا لگاؤ رہا شروع سے اسٹوڈنٹ لائف سے ہی اور پھر کچھ ایسا ماحول ملا گھر میں اپنے کہ اس چیز میں زیادہ دلچسپی بڑھتی گئی تو اب کیونکہ وقت زیادہ ہے تو اب کوشش کر رہی ہوں کہ اس پہ زیادہ توجہ دوں تو مطلب گھر سے آپ کو کیسا یہ ماحول ملا مطلب گھر والے یا بڑے کوئی کرتے تھے میں ایکچولی میرے نانی کے گھر میں ہمارے ماموں کے یہاں بڑی محفلیں ہوا کرتی تھیں ہمیں مجھے یاد ہے جب میں چھوٹی سی تھی تو یہ جان ایلیا صاحب رئیس امروہی صاحب اور یہ سب ہمارے گھر میں آتے تھے اور محفلیں ہوتی تھیں ہم بھی چھوٹے چھوٹے ان کے ساتھ بیٹھ جایا کرتے تھے اور شعر و شاعری فلسفی ہر ڈبیٹ ہوا کرتی تھی تو وہاں سے شوق پیدا ہوا پھر جب میں کالج میں آئی تو ماشاء اللہ پروین شاکر اتنی ماشاء اللہ بیسٹ پوئٹ خواتین کے حوالے سے وہ میری ٹیچر تھی انگلش لٹریچر پڑھتی تھی میں ان سے بڑی انسپریشن ہوئی تو بس تھوڑی وہ ایج بھی ایسی تھی کہ آپ کو پتہ ہے لڑکیوں کا ایک وہ ہوتا ہے تھوڑا سا ہمیں تو شہلا نائنتھ سے اب پڑھایا جاتا ہے آپ بھائی وہ دل ناداں یہ نائنتھ کلاس سے ہم پڑھتے ہیں بالکل ہمارے بچوں پہ بڑا ہی اثر ہوتا ہے جی سلیبس میں بھی ایک تو سلیبس میں اور پھر گھر میں وہی ماحول ملا تو ذرا شوق زیادہ بڑھ گیا تو اس طرح اسٹارٹ ہوا اچھا خواتین کا اس فیلڈ میں آنا مشکل نہیں ہوتا مطلب آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے میل ہیں شاعر ہیں وہ فیمیل چند نام آپ کو نظر آتے ہیں تو مطلب آپ کو کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوا یا وہ فیل ہوتا ہے نا کہ مطلب فیمیل بہت کم ہے اس فیلڈ میں جی اصل میں اس کا وجہ یہی ہے کہ بینگ اے وومن خاتون ہونے کے حوالے سے اپنی اظہار کی جو ایک دم اظہار نہیں کر پاتی خواتین کچھ معاشرے کے تقاضے ہیں ہمارے ارد گرد کے کچھ لوگوں کا مزاج کہ خواتین کھل کے اپنی کسی بھی فیلنگ کا اظہار کرنے سے گھبراتی ہیں تو پھر اسٹگما ان کے اوپر ہو جاتا ہے کہ یہ تو اس لیے گھبراتی ہیں لیکن آئی ہیو بین ویری لکی کہ مجھے گھر سے اچھی انکریجمنٹ ملی پھر شادی ہوئی تو ہسبینڈ کافی بیک تھی ان کی کہ نہیں انہوں نے انکریج کیا کبھی راہ میں غائل نہیں ہوئے میرے شوق کے اور بلکہ ابھی بھی مجھ سے کہتے ہیں کہ تم کرو اور انشاءاللہ اس طرح مجھے کافی اچھا ماحول ملا تو میں تھوڑا سا آگے آئی ورنہ عموماً خواتین اسی لیے گھبراتی ہیں اور دل کی بات کہنا اور ذرا مشکل ہو جاتا ہے جی ایک کالر ہے ہمارے ساتھ صوبیہ خان السلام علیکم
जी मैं सुबिया खान बात कर रही हूँ डिफेंस से। आपकी जो मेहमान आई हुई है शैला, जी तो जी। मुझे उनसे जो है वो बात भी करनी है और मुझे उनसे ये भी कहना है कि वो जो है वो अपनी दस्तार वाली अगर उन्होंने अभी अपनी नहीं सुनाई है नज्म तो वो जरूर सुनाए। और ये कि शैला न सिर्फ एक अच्छी खातून है बल्कि एक बड़ी अच्छी शायरा भी है। और सबसे बड़ी बात ये होती है कि सबसे जो चीज उनकी एक वो होती है कि वो बड़ी इंसान दोस्त दोस्ती निभाने वाली बड़ी हमदर्द और एक ये एक अच्छी शायरा है। और बहुत अल्लाह ताला उनका जो मजमुआ जो है वो जेर तबाह है, अल्लाह ताला उसको जल्द से जल्द पाया तकमील तक पहुँचाए और उन्हें कामयाबी की जो मराहिल जो है वो तेजी से तय करें। अगर उन्होंने दस्तूर वाली अभी वो नहीं सुनाई है दस्तार वाली जरूर तो जरूर आप उनसे सुनिएगा। बहुत शुक्रिया, यही दुआ है उनके लिए की अल्लाह ताला उनको और उसमें तरक्की दे और ये की एक मजमुए के बजाय जो है वो अपनी मुस्तकिल उनके मेयारी और अच्छे जो है वो मजमुए आते रहे। और आपके चैनल में आप जो जिस किस्म के अच्छे लोगों को बाजौक लोगों को और बुला रही हैं अल्लाह ताला आपके चैनल को बहुत तरक्की। आमीन आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया सोबिया हमें कॉल करने के लिए, बहुत शुक्रिया जी। वो तो हम जरूर सुनेंगे। और आते हैं ज़ीशान के पास। ज़ीशान कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? बिल्कुल जबरदस्त। अच्छा ज़ीशान, जैसे कि बात हो रही थी शैला से, जी जी, वो भी मतलब लिखती हैं माशाल्लाह, आप भी लिखते हैं, तो आप अपने बारे में बताएं, आप क्या लिखते हैं, आपने इस फील्ड का आगाज कब से किया और मतलब आजकल क्या मसरूफियात हैं आपकी? मिस मेरा जो बेसिक फील्ड है वो तो अकाउंटिंग एंड फाइनेंस है, आई मीन ACCA, बट आई हैपन टू बी अ राइटर एज वेल। सो मेरा जो जॉब है वो एक प्राइवेट चैनल के लिए मैं कॉन्टेंट एनालिस्ट हूँ, एडिट करता हूँ, लिखता हूँ फ्रीलांस राइटर के तौर पे, कुछ फिल्में लिख चुका हूँ, टेलीफिल्म्स जो यूट्यूब और अभी तक मौजूद हैं वहाँ पे और काफ़ी अप्रिशिएट हुई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसके अलावा शायरी भी करता हूँ। सो मैं शैला की तरह मैं बहुत लकी नहीं हूँ बिकॉज मेरी फैमिली में कोई राइटर और इस फील्ड से कोई नहीं। अच्छा, फर्स्ट है? या माई फादर इज़ अ डॉक्टर, माई ब्रदर इज़ अ हार्ट स्पेशलिस्ट, माई मदर इज़ अ टीचर। माशाल्लाह, सब पढ़े लिखे लोग हैं आपके घर में। या सो उन लोगों की नज़र में अभी तक मतलब नॉर्मली हैपन्स टू मी के माई फादर कॉल्स मी एंड सेज क्या और सुना यार कैसा चल रहा है सब, तो ऑल गुड डैड। काम काज की सुना, सही डैड बस लिख रहा हूँ आजकल, क्या कर रहा है लिख रहा हूँ। नहीं वो तो सही है, काम क्या कर रहा है लिख रहा हूँ। नहीं वो तो सही है बट काम क्या कर रहा है, मतलब इट टुक मी लॉट ऑफ टाइम टू कन्विंस देम कि यार दिस इज आल्सो क्वाइट अ जॉब टू डू। बिल्कुल, ऑलरेडी काम है ना, लेकिन हमारे घर वाले बड़े ही सोचते हैं ना ये कोई काम नहीं है। सो इट टुक मी टाइम टू कन्विंस देम। या तो आप कितना टाइम देते हैं लिखने में और कब लिखते हैं ज्यादातर? मिस मैं मोस्टली डबल जॉब करता हूँ, दिन के टाइम में मैं अपने ऑफिस के लिए अपने उनके लिए चीज़ें जो ऑफिस की तरफ से एडिट करने के लिए चीज़ें आई होती हैं उनको डील करता हूँ। शाम के वक्त में मैं फ्रीलांस लिखने की कोशिश करता हूँ जो कि यू नो ताकि वो अपने करियर को एनहांस कर सकूँ और पोइट्री की चीज़ों में एडिशंस कुछ कर सकता हूँ तो करता हूँ। सो या मतलब रात को टाइम मिलता होगा अपने लिए कुछ as much as I possibly can because I personally feel that I love writing. I mean it took me time, I mean I could explore it 2-3 saal pehle hi I could you know explore this part of me because of my elder brother Ijaz bhai, he's my like mentor, he's my hero. So he kind of pushed me ke you have a writer in you and he you know kind of I could never ever dare you know shifting from accounts and finance to writing, you see. So it was quite tricky. अगर भाई नहीं होते, ये भी हम लकी होते हैं ना, घर से हमें कोई आगे पुश कर रहा होता है कि आप आगे जाएं, भाई हो या बहन हो, मतलब बहुत कम लोगों को ऐसे मौके मिलते हैं। इनफैक्ट मेरे ये जो कजन है मेरे भाई जो मेरे हीरो हैं, इन्होंने ही वाज द वन एक्चुअली जिन्होंने मेरे फादर को, मेरी मदर को, मेरे भाई को यू नो एंड द रेस्ट ऑफ द फैमिली को कन्विंस किया बिकॉज के यू नो दिस इज अ गुड फील्ड एंड ही शुड यू नो लेट हिम ट्राई फॉर अ ईयर। तो ऐसा यस आई एम वेरी लकी। माशाल्लाह ज़बरदस्त। और इसके गुजरे आज ज़ीशान का पेश को फैमिली सपोर्ट या एक मजने चीज़ें की फैमिली तरह सपोर्ट बेकनते और तरह देमा पुछ बेका देमा राबेदा के तो बुरो ही फील्ड निम का फील्ड तो कभी एक फ़ायदे की असी तय वास्ता एक शहर चीज़ के तो कौम है गप्पा और मर्दमानी गप्पा देमा करे सैमी गेस्ट निम घर हुई अदील निम घर हुई अदील हजर निम घर हुई आस्ती एक सोशल एक्टिविस्ट ही और आई भी वशत करनी। अस्सलाम वालेकुम अदील, कैसे हैं आप? खैरियत? बिल्कुल ठीक है, अल्लाह का शुक्र। अच्छा अदील, आपसे भी पूछते हैं जैसे कि
जब हम स्टार्ट करते हैं लेते हैं तो हम पढ़ने के बाद सोचते हैं कि हमें किस फील्ड की तरफ जाना चाहिए, तो आपने अपने बारे में क्या सोचा? जैसे कि आज आप एक सोशल एक्टिविस्ट हैं और इसके अलावा आप बहुत कुछ कर रहे हैं, अपने बारे में भी बताएं और आपने इस फील्ड को अपने लिए कैसे सेलेक्ट किया? जब मैं बड़ा हुआ वहाँ पर मैंने ऐसे लोगों में एहसास महरूमी देखा अपने शहर मीरपुर खास के अंदर। नंबर वन एहसास महरूमी के वहाँ पर कोई इस वक्त यूनिवर्सिटी नहीं है और मीरपुर का डिवीज़न है वो तकरीबन आबादी 24 लाख की आबादी है वहाँ की, 24 लाख, ठीक है। वहाँ कोई यूनिवर्सिटी नहीं है एजुकेशन के लिए, हमारे बच्चों को कराची या हैदराबाद आना पड़ता है, ना वहाँ कोई मेडिकल कॉलेज है। मेडिकल कॉलेज की ज़मीन अक्सर अलॉट हुई है लेकिन काफ़ी अर्सा हो गया कोई मेडिकल कॉलेज नहीं बना अभी तक वहाँ पर। तो और फिर दूसरी बात यूटिलिटी के मसले मसाइल, पानी के मसले मसाइल बहुत ज़्यादा हैं, हॉस्पिटल की जो है प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है कि अगर कोई पेशेंट रात को 1 बजे या 12 बजे को प्रॉब्लम अगर कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट आई आ गई उसको तो उसको या कराची लेके जाएँ या हैदराबाद लेके जाएँ, कोई वहाँ पर सहूलतें नहीं है मीरपुर खास के अंदर गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के अंदर, हद तक प्राइवेट में भी नहीं है वहाँ कोई ICU की बड़ी जो है मकसद फुकदान है वहाँ पर। इस तरह का एहसास मेरी में मैं लोगों में था तो मैं कुछ करने के लिए आगे बढ़ा और मैं बहुत हद तक कामयाब हुआ वहाँ पर। आप यकीन कीजिएगा, आपकी नॉलेज के लिए एक बात कर रहा हूँ कि पूरे पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा हेपेटाइटिस सी मीरपुर खास डिवीज़न के अंदर है और मेन फुकदान है उसका, मेन जो कॉज आ रही है वो आ रही पानी। पानी जी हमारे यहाँ जो है वो सेवरेज मिला हुआ पानी आता है और हम जो है के थक गए पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट को जो पानी फराहम करने का इदारा है लेकिन वो ठीक नहीं कर पा रहा। तो मतलब आपने सब कुछ देख के आप इस फील्ड की तरफ आए कि मुझे अब ये सोशल काम करना है। जी बिल्कुल। तो आपके आने के बाद आपने लोगों को क्या फ़ायदा पहुंचाया? लोगों में ये फ़ायदा पहुंचाया जो मेरा एरिया है, जो मेरा शहर है छोटा, उनके जो जितने मसाइल मेरे 10-10 में होते हैं मैं उनके लिए भाग दौड़ करता हूँ, उनके हल करने की कोशिश करता हूँ। 40% हल होते हैं, 60% हल नहीं होते। मतलब आप अपनी कोशिश कर रहे हैं। उसके बाद बलदियाती सेटअप में भी जाने की कोशिश करते हैं। बलदियाती सेटअप जो था वो हमारा मीरपुर खास का 2016 में आया था, सितंबर में लॉन्च हुआ था न्यू कॉन्सुलेट वगैरह चेयरमैन, लेकिन उस वक्त से और अब 2019 अक्टूबर चल रहा है यानी कि 3 साल और 2 माह हो गए अभी तक वहाँ पर पूरे मीरपुर खास शहर के अंदर कोई डेवलपमेंट का फंड नहीं है मीरपुर खास शहर में। तो आप कभी नहीं सोचते कि लोग वोट देते हैं और इलेक्शन के टाइम जो लोगों को बहुत सारे ख्वाब दिखाए जाते हैं और उसके बाद सब ये होता है, तो लोगों के क्या तासर आते हैं, लोग क्या कहते हैं? नहीं, लोगों ख्वाब दिखाए गए लेकिन क्या लोगों जब ख्वाब दिखाए वहाँ पर जो MQM के चेयरमैन वगैरह हैं उन्होंने ख्वाब दिखाए, काउंसिलर ने दिखाए, लेकिन आगे जो सिंध गवर्नमेंट है वो फंड जारी नहीं करी तो वो क्या करें? वो अक्सर ऐसा होता है ना इलेक्शन के टाइम आप देखें बड़ी बड़ी बातें होती हैं और उसके बाद लोगों को बहुत सारे नुकसान भी उठाने पड़ते हैं और उसके बाद कुछ होता नहीं है। बिल्कुल। तो हम ये सोचते हैं कि हमने गलत बंदे को वोट दिया है तो उसके बाद फिर हम 5 साल तक इंतजार करें उसके बाद हम देखें तब्दीली आ जाए, मतलब इंतजार में रहते हैं ना वो। तो सही, लोग डिसाइड होते हैं लेकिन वो जो लोग जिनको उन्होंने वोट दिए होते हैं ना फिर वो उनको जाके बताते हैं कि ये मसले मसाइल है, ऊपर वाली जो गवर्नमेंट है ये सिंध गवर्नमेंट है वो लोग जो हमारे फंड वगैरह इख्तियारात नहीं, और जब इख्तियारात है जितने डेवलपमेंट का काम कराची हैदराबाद मीरपुर खास नवाबशाह सखर में हुआ जब इख्तियारात थे तो बहुत ज़्यादा, अब इख्तियारात नहीं है तो काम नहीं हो पा रहा। नहीं लेकिन अदिल साहब फंड मिलने के बाद भी तो ऐसा होता है ना, फंड मिलने के बाद कौन से हमारे काम अच्छे होते हैं देखा जाए। मतलब मैं आवाम बैठ के बात कर रही हूँ ना, अपने इलाके की बात करूँ या अपने एरिया की, मीरपुर खास तो मैंने नहीं देखा लेकिन अपने एरिया की बात कर रही हूँ, फंड मिलने के बाद भी ऐसा होता है? अब देखिए बात सुन, कराची ले ले, हैदराबाद मीरपुर खास, जितना जब फंड इख्तियारात मिले मुशर्रफ साहब के टाइम जितना काम इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर हुआ वो कभी नहीं हुआ पाकिस्तान में। बिल्कुल, यानी कि अंडरग्राउंड पासिस बने आपके कराची शहर की बात करते हैं और मीरपुर खास में इस तरह कोई रोड नहीं था 1x1 फिट का जो ना बनाओ, तो इसीलिए तो इख्तियारात है ना, अब इख्तियारात नहीं है क्या करें? अब बोलते ऊपर बोलते हैं, बल्दियाती मिनिस्टर से मिलते हैं, हर फोरम पे जा रहे हैं लेकिन काम नहीं हो पा रहे। हद तक आप ये देखें बजट जो पास होता है ना वो होता है जुलाई के अंदर, जून में आता है जुलाई में पास होता है, अभी अक्टूबर का महीना चल रहा है, मीरपुर खास का बजट जो है वो पास नहीं हुआ बल्दिया का चेयरमैन के पास जाएं जी मैं बजट ही पास नहीं हुआ, पास होगा तो पैसे होंगे तो मैं काम करूंगा ना, ये वजह कोई बात नहीं। बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। और शैला आप क्या कहती जब ऐसे मसाइल सामने आ जाते हैं खवातीन के लिए तो और ज्यादा मसला होता है ना, घर बैठ के बहुत कुछ सुन रहे होते हैं। बिल्कुल, और मैं ये सोचती हूँ कि जो आम पब्लिक है जो हमारे बेचारे ऐसे इलाकों में रहते हैं तो
उनको ये वो नहीं सोचते कि जी फंड मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं, और कहाँ मिल रहे हैं तो कहाँ, उनको तो अपना काम चाहिए, क्योंकि वो तो बड़ी उम्मीद से बेचारे वोट देते हैं और उनके मसले हल नहीं होते, तो उनको ये बातें फिर बहला नहीं सकती कि जी ये नहीं हुआ ये नहीं हुआ, उनको तो अपना काम चाहिए होता है, और फिर वो डेस्परेट होते हैं, ज़ाहिर फ्रस्ट्रेशन होती है उनको, तो जायज़ है वो भी। अब तो और ज़्यादा ख़वातीन के लिए मसला है कि महंगाई बहुत ज़्यादा है ना, महंगाई ने तो वाकई सबको परेशान किया। हस्बैंड आपको वो मंथली जो भी देना होता है दे देता है, आपने कैसे चलाना होता है, और उसमें बड़ा मुश्किल हो जाता है सर्वाइव करना, क्योंकि ज़ाहिर है कि हर इंसान की हर फैमिली के अपने रिसोर्सेज हैं, और उसमें कोप अप करना इतनी महंगाई को, तो हस्बैंड तो ला के बस बीवी को दे देते हैं ना, अब उसमें घर चलाना और बच्चों को भी देखना को, और उनके देखे ना बच्चे स्कूल गोइंग हैं तो किताबों के साथ उन्हें लंच भी चाहिए रोज, और आजकल तो बच्चों को इतनी अवेयरनेस है, इतना ज़्यादा मीडिया उनके भी हाथों में है कि उनकी डिमांड्स भी बढ़ गई हैं बहुत, तो बेचारी ये माएँ जो घर में बैठने वाली हैं वो बड़ी परेशान है। फिर मेरा बेटा तो बड़ा हो गया है, मतलब अभी उस एज में नहीं है, लेकिन मुझे बहुत एहसास होता है कि जो उस एज के बच्चों वाली माएँ हैं वो बेचारी कितना परेशानी होती होगी उनको कि कैसे, ज़ाहिर है और घर घर में एक से ज़्यादा बच्चे भी हैं, तो सबको इक्वली सेटिस्फाई करना और उनको हर चीज़ मैसर करना बहुत, और ख़ासतौर पर बच्चों को तालीम देना, तालीम बहुत महंगी हो चुकी है, आप नहीं दे सकते ना बच्चों को, अब एक बच्चा इंजीनियर बनना चाहता है या डॉक्टर बनना चाहता है आप अफोर्ड नहीं कर सकते, नहीं अफोर्डेबिलिटी बिल्कुल भी, तो आप बच्चे को समझाएंगे बैठ के कि भाई आपने इस फील्ड की तरफ नहीं जाना है, तो बच्चे ने अपना माइंड बनाया हुआ है वो नहीं जा सकता, तो ऐसे सारे बहुत सारे मसले आ जाते हैं, फिर हम क्या करें, पाकिस्तानी बैठ के दुआएं करेंगे अल्लाह हम सबको हिदायत दे। अच्छा रिशन, आपने कभी इस टॉपिक में नहीं लिखा महंगाई पे या जो हालात चल रहे हैं, कभी दिल नहीं करता आप पे, आप इस पे लिखें? बिल्कुल, मैं इनफैक्ट अपने हर ड्रामा और हर चीज़ में, इनफैक्ट जो अभी रिसेंट मेरा प्रोजेक्ट है जो आज हर जुमे की रात 8 बजे चलता है, ऑन एयर आता है, उसमें भी हम लोगों ने जो मुझे टास्क असाइन किया गया था वो यही था कि डोमेस्टिक वायलेंस जो हर ड्रामे में दिखाई जाती है, डोमेस्टिक पॉलिटिक्स जो हर ड्रामे में दिखाई जाती है, उससे ड्रामे की स्टोरी को मोल्ड करके शिफ्ट करें हम अपनी सोशल वैल्यूज़ की तरफ, सोशल इश्यूज, सोशल चैलेंजेस की तरफ, सो दैट स्टोरी इज़ ऑल्सो अबाउट अ यंग कपल्स स्ट्रगल्स टू यू नो टू प्रूव देमसेल्फ टू देयर पेरेंट्स, बिकॉज ऑफ पेरेंट्स, और हमने उस ड्रामे का तो इनफैक्ट कॉन्वर्सेशन कुछ ऐसी चल रही है, सो उससे रिलेटेड ये आगे, नॉट आई एम प्रमोटिंग माई यू नो, सो उसमें भी इनफैक्ट हम लोगों ने एक्चुअली इस चीज़ को डील किया कि पेरेंट्स भी गलत नहीं होते समटाइम्स, जब वो हमसे एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं टू मच, यू नो व्हेन दे वांट मी टू बी एन इंजीनियर, माय फादर वांटेड मी टू बी यू नो समबडी, आई मीन बट यू नो आई एम नॉट इनटू व्हाट ही वांटेड मी टू बी, यू नो सो मैं उनको ब्लेम नहीं कर सकता हूँ, अब कहने को एक बहुत राइटर आदमी तो ही कैन प्ले अ लॉट के जी मेरा राइट और यू नो ऐसा, बट वी कैन वी शुड आल्सो रिस्पेक्ट द पेरेंट्स एज वेल, सो वी ट्राइड टू डू जस्टिस टू बोथ द पार्टीज, कि मैंने दिखा पाऊँ अपने ड्रामे में, जरूर देखिएगा, प्लीज लेट मी नो इफ आई मे इम्प्रूव माई सेल्फ, यू नो नहीं बिल्कुल। और गुरुराज, आज के ड्रामा और अन्य की वक्त तो बिछाड़ दुरुस्ती चीज़ रस्ता अमे चीज़ें सारा मसल मसायल सारा बयान जो आम रोचा तो जिंदा सी मुश्किल गुआसी होने का ए टॉपिक ए गप ए सरहालन सर अक्सर ड्रामा जोड़ कर नक बयानते देख ब्रेक के जरिए ब्रेक के पद पता कहें किस तरह का पुत्रान करने थी मरुच के मेहमाना ने गुमा बैक बता।